बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लाइफस्टाइल विद हुरैन। क्या हाल चाल हैं सबके? ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं? गर्मी का सुनाएं। गर्मी तो बहुत शदीद पड़ रही है, तो अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखें। इतनी गर्मी में हम लोग जी आ चुके हैं किचन में। गर्मी में सारे काम तो छूट जाते हैं, लेकिन खाना बनाना नहीं छूटता। यहाँ पे जी हम लोग बना रहे हैं आज किचन में मटन रोस्ट, नमकीन मटन रोस्ट। बेसिकली ये एक अफ़गानी डिश थी जो कि अब पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा फेमस हो चुकी है, तो मैंने कहा क्यों ना मटन पड़ा है तो आज हम लोग भी बना लें मटन रोस्ट। जिसके लिए मैंने 1 kg ले लिया है मटन। उसको अच्छे से वॉश कर लिया है और उसकी चर्बी शर्बी उतार के, और उसके हम लोगों ने 1 टीस्पून लगा लिया है नमक का। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया हुआ था कि मैं अम्मी की तरफ आई हुई हूँ, तो वहाँ पे भाई ने फिर बनाया था बीफ का रोस्ट। तो वो बहुत मज़ेदार बना हुआ था और बहुत लाइट वेट था। तो उसकी ही फिर रेसिपी मैंने चुरा ली। तो मैंने कहा मैं बनाती हूँ मटन का और आपके साथ ये वीडियो रिकॉर्ड करती हूँ। जिसके लिए मैंने ये साबुत सारे मसाले वगैरह ले लिए हैं। आलू, टमाटर, प्याज, मिर्च, अदरक, लहसुन और साथ ही काली मिर्च। तो जी कच्ची हांडी में हम लोग बना रहे हैं ये रोस्ट। बेसिकली ये एक ट्रेडिशनल डिश है, तो कच्ची हांडी में, कच्चे बर्तन में ज़्यादा मज़े की बनती है। अगर आप लोग ज़्यादा बना रहे हो तो आप पतीले शतीले में बना सकते हैं। तो मेरे पास ये छोटी हांडी पड़ी थी, तो मेरा बस 1 kg था, तो मैंने इसी में कर लिया। ये जो चर्बी मेरे पास ज़्यादा नहीं थी। आपको अगर बनाना है स्पेशल तो चर्बी थोड़ा ज़्यादा नीचे रखें, उसकी एक लेयर लगाएं चर्बी की। तो मैंने तो ये बोटियों से उतारी हुई थी चर्बी, वो नीचे लगा दी है। और इसके साथ ही सारे ये देखें प्याज और टमाटर इसके साथ सेट कर देंगे। और एक एक बोटी नमक इसलिए मैंने पहले लगाया है ताकि उसके अंदर सारा अच्छे से मिल सके। अगर हम इसके ऊपर ही ऐसे डाल देते तो वो ऊपर ऊपर वाले बोटियों पे रह जाना था, तो इसलिए मैंने पहले ही नमक लगा दिया। और बाकी इसमें सारी चीज़ें इसके बाद डाल दी हैं। और थोड़ा सा मैं इसके अंदर ऑयल ऐड करूँगी और 1/2 कप मैंने पानी डाला है, क्योंकि मेरे पास चर्बी कम है। अगर आपके पास चर्बी ज़्यादा है तो आप लोग इसमें पानी और ऑयल का एडिशन नहीं करेंगे। तो जी अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया और नए हैं मेरे चैनल में, तो आप लोगों को वेलकम। और जल्दी से जाएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और जी सारी चीज़ें डालने के बाद मैंने इसके ऊपर जो 1 लीमू लेके उसका जो है ना जूस स्प्रेड कर दिया है, ताकि उसका फ्लेवर बड़ा अच्छा सा आ सके और उसको गलने में भी मदद दे। और ये इस तरह से फिर आटे से इसका जो सारे जो काउंटर्स हैं बंद कर दिए हैं, क्योंकि इसने स्टीम में बनना है। तो हमने 5 मिनट जो पहले है ना वो हम लोगों ने तेज़ आंच में देनी है, तो उसके बाद हम लोगों ने बिल्कुल धीमी आंच कर देनी है। तो यहाँ पे जी जो मटन को जो मैंने टाइम दिया था वो 2.5 से 3 घंटे का था। तो अब हम लोग इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो मटन है वो रेडी हो चुका है कि नहीं। हम एक साइड से उठाएंगे ताकि जो स्टीम है वो डायरेक्ट आपके मुंह पे ना आए। तो अगर आप लोग बीफ में बना रहे हैं तो 3.5 से 4 घंटे में शानदार आपका जो है बीफ वो गल चुका होगा। यहाँ पे ये देखें मटन जो है ना ये बड़ा, इसकी खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है और ये शानदार गल चुका है। और जी हाँ हम लोगों ने कर लिया है डिश आउट। ये इसकी फ़ाइनल लुक है, बहुत शानदार। मैंने इसकी बोटी चेक की है, बहुत अच्छे से गल चुकी है। तो अब जी हम लोग बाकियों को टेस्ट करवाते हैं और सुनते हैं इसके क्या रिव्यूज़ हैं। बोटी आपके सामने है, कितने मज़े से, ये देखिए गर्म होने की वजह से टूट नहीं रही थी, लेकिन ये बहुत अच्छे से गल चुकी है। तो जी उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। घर वालों को तो बहुत पसंद आई। आप लोग भी बनाएं और अपनी वाह वाह करवाएं। और जी दें अपनी बहन को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।